मेरे प्यारे साथियों मधुमक्खी पालकों, देखो सुबह के टाइम पे पराग लेती हुई ये एक घास होता है हमारे पास, थोड़ा जूम करता हूँ, इसको बोलते हैं मकड़ा। और इस पे मक्खी कैसे काम कर रही है, जैसे सरसों के सीजन पे सरसों पे करती है ना, उस प्रकार से इस पे मक्खी काम कर रही है। और पोलन, अच्छा पोलन ले रही है, इससे मोटा पोलन ले रही है। हर मकड़े के पेड़ पे मक्खी है, हर मकड़े के पेड़ पे, केवल पोलन लेने के लिए।